बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यू अपडेट के साथ मैं मौसमिया की ताज़ा रिपोर्ट आने वाले 24 घंटों के दौरान आखिरी बारिश के इम्कान कहाँ हैं। तो चलते हैं वेदर रिपोर्ट में। जो हमारे भाई चैनल पे न्यू है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को फॉलो कर लें। चलते हैं अंदर 24 घंटों के दौरान मौसम कैसा रहेगा। आने वाले दिनों में मौसम शरीर गर्म रहेगा। अंदर 24 घंटों चंद इलाके पाकिस्तान में बारिशों के इम्कान है। सबसे पहले बात की जाए बारिशों के हवाले से, तो आज फिलहाल बलूचिस्तान के किसी इलाके में बारिश के इम्कान हैं। इक्का दुक्का एक्टिविटी हो सकती है, कहीं कहीं मतलब जुज़वी तौर पर अवरुद्ध रह सकता है, बारिश के इम्कान नहीं है। बात करें सिंध के हवाले से, सिंध में भी ऐसे मौसम है। फिलहाल बारिशों के इम्कान कहीं पे भी नहीं है। कहीं की हल्की एक्टिविटी हो गई तो कहीं की हल्की बूंदाबांदी के इम्कान मौजूद है जो तादु के एतराब में हैं। बात की जाए पंजाब के हवाले से, पंजाब में फ़िलहाल आज बलाई और वस्ती इलाकों में अच्छी बारिश के इम्कान आते हैं। ये सिस्टम आज रात को यहाँ से पाकिस्तान से निकल जाएगा। आने वाले दिनों में मज़ीद गर्मी में इजाफा होगा। बात की जाए सबसे पहले आज कहाँ बारिश के इम्कान आते हैं पंजाब में, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, मरी, नतियागली, कला सैदान, चकवाल, सियालकोट, जेहलम, खाड़िया, मियांवाली, नारोवाल, गुजरखान, वज़ीराबाद, डस्का, हाफसाबाद, गुजरावाला, लाहौर, फैसलाबाद, चुनियोट, काला शाकाको, शेखपुरा, सरगोदा, खुशाब, जंग, शेखपुरा, कसूर, लड़काना साहब में भी आज कहीं कहीं आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। याद रखें यहाँ पर तेज़ आंधी चलने के इम्कानात भी मौजूद हैं। बात की जाए दीगर इलाकों में, साहिवाल, जड़ावाला, टिवटोबा सिंह, उकाड़ा, खानेवाल और बावलनगर में आज कहीं कहीं बारिश के इम्कान मौजूद है। ज़्यादातर मौसम गर्म और दीगर इलाकों में मौसम गर्म और खुश रहेगा। यहाँ पे अगर बादल बन गए तो कहीं कहीं बारिश के इम्कान मौजूद है। बात की जनूबी पंजाब में खास बारिश के इम्कान नहीं है। ऐसे कोई सुलेमान और फोर्ट मंडो के तरह में बादल बनने तो यहाँ पे बारिश के इम्कान मौजूद है। दीगर इलाकों जनूबी पंजाब में शदीद गर्मी का राज रहेगा। दूर दूर अभी फ़िलहाल 2 या 3 दिन मौसम शदीद गर्म रहेगा। एक और ताकतवर सिस्टम जब आएगा तो हम आपको लम्हा अपडेट देते रहेंगे। बात की जाए KPK के हवाले से, मैं आज KPK में कहीं मज़ीद बारिश के इम्कान। सबसे पहले बात की जाए तो पेशावर, कुआड, बनू, लकी, मरवा, डेरा मिल्का, कटका, सवार, शांगला, मलकान, स्वाबी, मानसेरा, एबटाबाद, मीरान शाह, वज़ीरिस्तान, खुरम, बालाकोट, नतियागली, नारायण कागान, मलन जब्बा, चित्राल में भी आज कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश के इम्कान मौजूद हैं। यहाँ पे आज अगले दिनों का कल से यहाँ पे मौसम गर्म होना शुरू हो जाएगा।